अरे आओ चाचा यार एक ठोकाओ ही। हाँ आई गए बाबू आई थे। आओ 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 एक पकड़ो। अरे यार निचला क्या करत हो यार कबो निचला कबो ऊपर खसिया दौड़ाया है यार। तुहार गलती है ना, पता नहीं कौन खांसी हुआ है। एक बनवाओ कहाँ आने का यहाँ। अरे ये वहाँ उठाई लियो, बताओ यार तू तो बहुराएगा एकदम से। कब आओ यार ये कुछ नहीं खसिया परेशान किया है। नहीं खसिया खुद नहीं खसिया तो हम कहाँ गए हो चाचा? अकेले अकेले यार छोड़ के भाग गए हो। अरे यार तू वहीं क्या करा था? बहुराएगा ऊपर क्या कहा जाए यार नहीं का हमें लागत है खासन तब आए न रे। जमाई था। हाँ इधर रुक जा एक मिनट है। अरे यार मेरे ऊपर गाने का हम ऊपर आवत रहे ना। अरे तू तो यार पकड़ कसिया हो हम बाप रे बाप। हमरो करी। कहाँ गए हो? अच्छा अरे ऊपर पहुंच गए हो यार, बिना सहारा वहाँ कैसे चला गए हो? यार खसिया से आए हम यार। खसिया सा तो एक काम करो, खसिया मारो यहाँ आ जाओ। ये अरे यार ये कहाँ तक गए हो? खसिया आधे काम की से रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ Nope. अरे तू तो बहु कहाँ गए हो? अरे यार तू तो लेटा था, काम ना हो पाई सिर्फ ये तो उड़ाए बिहार से। हमारी गलती है यार। मैं कह रहा ना हमारी गलती है, नहीं हमारी गलती है। हमारी गलती है। नहीं मानो हमारी गलती है। हमारी गलती है काऊ कराए यार, हमारे काम हो हम ही चुतिया समझा है, पागल कहूँ का। अरे यार पागल खड़ा रहा था नाच नहीं कहे यार मूड खराब कर देते थे एकदम से कसम से। मार दे फुट जाए मुड़ा चूतिया। उल्टा हो मर बे यार। कहाँ गए चाचा? ओ चाचा अरे यार खेतों में गाँव साग चुना यहाँ आओ यार। अरे यार घर खाए खाती लाई ली कुछ। अरे जवान काम करे खो काम करते ना हो यहाँ आओ। वो हुआ करी यार है ना। वाह करी पकड़। कहाँ गए हो? अरे यार कहाँ गए? वाह हल्ले हुआ है यार। अरे यार काका तू क्या करत हो यार? इधर थोड़ी ना बोल। अरे सेक्रेटरी माने खाए भगवान हो। अरे काका अरे सब्जी बेचत हो। अरे यार हमार कमवा के कराई। अरे रुक जाओ यार।